अच्छा, आप कहाँ से? हम सर नेपाल से हैं। नेपाल से। तो नेपाल से ये कितने दिन से तुम्हारे ये कमर से सर्वाइकल कितने दिन से बीमार थे आप? 2 साल से है। 2 साल से। तो इंजेक्शन क्या लगवा चुके हैं? 3-4 इंजेक्शन लगा नेपाल में लगवाए थे? हाँ, 3 नेपाल में लगाए थे और 1 कतर में लगाए थे। एक कतर में भी लगाया? कतर में ड्यूटी करते हैं? हाँ जी पहले। तो आप क्या नाम है, मतलब इंजेक्शन लगाने कोई फायदा नहीं मिला और सब जगह तुमने मतलब थोड़ा आराम रहा। हाँ, थोड़ा बहुत आराम से लगता रहा हमारे यहाँ कितना ठीक हुआ है? और हर जगह ट्रीटमेंट दिया। कमती में 75% अभी तक सही लग रहा है। अच्छा, हमारे यहाँ। हाँ जी सर। अच्छा, तो आप क्या कहेंगे दूसरे लोगों को? दूसरे लोगों को भी बोलेंगे यहाँ आए, ऑपरेशन से बचे, ट्रीटमेंट कराएं। ट्रीटमेंट करें। और चिंता न करें, बाकी जो परेशानी है वो हम सब ठीक करेंगे और आपसे ऐसा नहीं है कि आगे कोई पेमेंट ले, कुछ पेमेंट नहीं लेंगे, ठीक है? ओके सर, शुक्रिया सर।